Hello children, today will we start birds name पक्षियों के नाम। आइए शुरू करते हैं। स्पैरो, स्पैरो मीन्स चिड़िया। पिजन, पिजन मीन्स कबूतर। क्रो, कौवा। पैरोट, तोता। कॉपर स्पीच, ठठेरा। स्वान, हंस। गोल्डन ओरियल, पीलक। स्ट्रेलिंग, मैना, टेलियर भी बोलते हैं। ईगल, गरुड़। पिकॉक, मोर। होप, हुदहुद। पैट्राइड्स, तीतर। मैना, नाइटेंगल, बुलबुल। वुडपैकर, कठफोड़वा। कुक, मुर्गा। डव, फाख्ता, पेडुकी। आउल, उल्लू। काइट, चील। रोलर, नीलकंठ। कुक्कू कोयल मीन्स कोयल, पपीहा। हैन, हैन मीन्स मुर्गी। डक, डक मीन्स बत्तख। वल्चर, गिद्ध। नेक्स्ट है स्काईलार्क, चकवा भरत। वेस्टेल, खंजन। ऑस्ट्रिच, शुतुरमुर्ग। मैकपी यानी मूटरी। नेक्स्ट है किंगफिशर, रामचिरैया। क्वेल, बटेर। क्रेन, सारस। हमिंग बर्ड मीन्स हमिंग बर्ड। आपको पता है हमिंग बर्ड सबसे छोटा बर्ड है। ओके, ये थे बर्ड्स नेम। आज हमने आपको बर्ड्स नेम कराए हैं। कैसी लगी आपको हमारी वीडियो? प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।